Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome, dear students, to our first lecture of French language. So, as we say in French, bonjour et bienvenue. So, you can see on the screen, bonjour means hello, good morning, and bienvenue, welcome, à la classe de français, to the French class. So, I will just repeat again, bonjour et bienvenue à la classe de français. So, we will start with my introduction. I'm Dr. Bushra Sadiq, and I have done my studies basically from France. I have done my PhD in language sciences from the University of Franche-Comté Besançon. And before that, I did my master's and my MPhil in applied linguistics from Sorbonne University, Paris. And before going to France, I did my master's in French language and literature from Namal, Islamabad. And as far as the training courses are concerned, I've attended different courses in France related to teaching of French as a foreign language, and translation and interpretation from French to English and English to French. And about my experience, well, I've been teaching French as a foreign language for the last more than 32 years, and I've taught literature, language, history, civilization, poetry, prose at all levels, from children to adults, adolescents, and I've been supervising PhD and MPhil students as well, and I train teachers of French language as well, in Pakistan and abroad as well. And I have been the writer and coordinator of an online method, French Online, which was funded by the French government. And I also work as a translator and interpreter, French to English, English to French. But among all these, I really enjoy teaching. And my research areas are basically e-learning, learner autonomy, learning strategies, plurilingualism. And I have published several research papers in Pakistan, and in France as well, Morocco, Japan. I love traveling, cooking, gardening as well. And above all, j'aime le français. J'aime le français. That means I like French a lot. So that's a brief introduction about myself. And now coming to the course outline. This is a brief outline. So we will be learning together greetings in French, polite expressions, how to introduce ourselves, how to introduce other people, how to ask a question, information, prices, etc., how to answer to different questions, asking about time, weather, and then naturally with all these we will be studying the grammar, the vocabulary, the pronunciation as well. So in tamam cheezon ke saath saath hum log lazmi ek zuban jab hum seekhte hain usme ग्रामर भी सीखते हैं, अल्फाज सीखते हैं, उनको उनका तलफ़ुज़ सीखते हैं. तो ये सारी चीज़ें हम इस दौरान में सीखेंगे. और एज़ फार एज असेसमेंट इज़ कंसर्न, सो यू विल हैव फोर असाइनमेंट्स, टू फोर क्विजेस, टू सेशनल्स, वन फाइनल एग्ज़ाम एंड फोर ग्रेडेड डिस्कशन बोर्ड. सो ये असेसमेंट तो ऐसी होगी जहाँ पर आपको मार्क्स मिलते हैं. एक और टाइप की असेसमेंट है जिसको हम कहते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट, जो मेरे लिहाज नज़दीक बहुत इम्पॉर्टेंट है. और वो ये है कि सेल्फ इवेल्यूएशन, यानी आप अपना खुद से अपनी जज करते हैं कि आपने कितना सीखा है. और ये आप कैसे कर सकते हैं, जैसे हर आपने एक लेसन पढ़ा सुना और उसके बाद आप खुद भी सोचें कि मैंने कितना सीख लिया इस लेसन में. तो ये बहुत ज़रूरी होता है. और इस तरह आप हर लेसन के साथ साथ आप देखते हैं कि आपने अब कितनी मुख्तलिफ चीज़ें सीख ली हैं. सो इस फर्स्ट लेसन को मैं लाइक फर्स्ट कॉन्टैक्ट कहूँगी, पहली मुलाकात आपके साथ
मेरी है, और ये जो इट्स लाइक टेकिंग अ फर्स्ट स्टेप, पहली सीढ़ी चढ़ने की है और हमें उस आखिरी सीढ़ी तक पहुंचना होगा. सो ये एक सफ़र इकट्ठा है जो हम सब ने मिलकर तय करना होगा. सो इट्स लाइक 32 आवर्स फ्रेंच जर्नी. सो ये 32 घंटों का सफ़र जो है, जो आपके साथ हम लोग मिलके ये इस सफ़र में शामिल हैं, तो इसके लिए जो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, सबसे पहले हमें वक्त निकालना है. टाइम वक्त है, मोटिवेशन है, डिटर्मिनेशन है कि आपने इरादा किया सीखनी है. तो हमने आज जो शुरू करेंगे, आज का दिन, बल्कि आप याद रखिएगा कि हम एक ब्लैंक पेज की तरह शुरू कर रहे हैं, पहली दफ़ा सीख रहे हैं. सो आज और फिर 32 घंटों के बाद कहाँ पहुँचे, हमने क्या कुछ सीख लिया. फिर उसके साथ साथ प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है. आप सुने, बोलें, रिपीट करेंगे, लिखेंगे, तो ये इस तरह वक्त बहुत अहम है कि कितना वक्त हम उस ज़बान को दे सकते हैं. उसके अलावा इफेक्टिव लर्निंग स्ट्रेटजीज़, यानी हम ऐसी कौन सी टेक्निक्स यूज़ करते हैं ज़बान सीखने के लिए, आया हमारी जो टेक्निक्स हैं, स्ट्रेटजीज़ हैं, वो सही हैं कि नहीं. फिर हमें बहुत सब्र चाहिए, अ लॉट ऑफ पेशेंस विद आवर सेल्व्स, क्योंकि हम एडल्ट्स हैं. अब देखें, उर्दू है, पंजाबी है, सिंधी, सराइकी, ये सब पश्तो है, बलोची है, ये ज़बानें आप पिछले मे बी 20 साल से 22 साल से बोल रहे हैं, और एक नई ज़बान को सीखने में हमें बहुत वक्त चाहिए. तो हमें अपनी ज़ात से बहुत सब्र हमारे के साथ ही सीखनी है, लेकिन साथ साथ उसको हमने इंजॉय भी करना है, अपनी गलतियों पे हंसना भी है, और उसी से बल्कि हम सीखेंगे भी और आगे बढ़ेंगे. तो नाउ कमिंग टू लर्निंग अ न्यू लैंग्वेज, आई थिंक व्हेन यू लर्न अ न्यू लैंग्वेज इट्स लाइक इट्स अ न्यू विंडो एंड यू लुक एट द वर्ल्ड थ्रू दिस न्यू विंडो. तो कोई भी हम नई ज़बान सीखते हैं, मेरे नज़दीक ये ऐसा है कि हम दुनिया को एक नई खिड़की के थ्रू देख रहे हैं. तो उसमें आप बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, और जब हम एक ज़बान सीखते हैं सो उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल है. लर्निंग अ लैंग्वेज, तो उसमें पहले, जैसे पहले भी मैंने आपसे कहा कि उसमें ग्रामर भी होगी, वोकैबुलरी भी होगी, फोनेटिक्स होगी, उसका तलफ़ुज़ होगा, उसके जो असूल हैं उस ज़बान के, अल्फाज, ये सब चीज़ें हम सीखेंगे. लेकिन उसके साथ साथ कल्चर, यानी वहाँ का जो उनकी वैल्यूज़ क्या हैं, कोई भी ज़बान जो है वो लोग बोलते हैं, सो वी विल लर्न अ लॉट अबाउट पीपल, अबाउट देयर कल्चर, देयर हैबिट्स, मोन्यूमेंट्स, म्यूज़िक, फूड, उनकी क्या आदात हैं, कौन सा खाना खाते हैं, किस तरह का म्यूज़िक सुनते हैं. तो ये सब चीज़ें जो हैं, ये हिस्सा हैं जब हम एक ज़बान सीखते हैं. तो ज़बान सीखने के ज़रिए हम एक नई दुनिया, नए लोगों को हम बेहतर तौर पे समझ सकते हैं, जान सकते हैं, और साथ साथ पे उसमें ये भी फ़ायदा होता है कि हम अपने जो हमारा कल्चर है या हमारी ज़बान है, उससे भी हम साथ साथ कंपैरिजन कर रहे होते हैं. तो नाउ कमिंग टू 4 लैंग्वेज स्किल्स. सो बेसिकली 4 लैंग्वेज स्किल्स हैं जिस पे हम लोग काम करेंगे. सो सबसे इम्पॉर्टेंट फर्स्ट कम्स द लिसनिंग, कि आप सुनेंगे, गौर से सुनेंगे, समझ के सुनेंगे, उस पे गौर करेंगे, तो फिर देन यू कैन स्पीक, यू कैन रिपीट. फिर उसके बाद रीडिंग की स्टेज आ जाती है, और उसके बाद राइटिंग की स्टेज आ जाती है. तो ये सारी, ये जो 4 स्किल्स हैं, उस पे हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे. तो अब सबसे पहले जो 2 पहली ज़रूरी लर्निंग स्ट्रेटजीज़ हैं, वो हैं एकूते. अब देखें, एकूते, ए कू ते, विच मीन्स टू लिसन. सो आपने सही गैस किया कि लिसन. सो ज़बान सीखने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हम अपना जो लिसनिंग स्ट्रेटजीज़ हैं, लिसनिंग स्किल्स हैं, सुनने की सलाहियत को और बेहतर करें, और हम गौर से सुनें, क्योंकि हम गौर से सुनेंगे तो हम सही तरह से प्रोनाउंस भी कर सकेंगे, हमारा तलफ़ुज़ भी सही होगा. सो मैं फिर से रिपीट करूँगी, दोहराती हूँ, एकूते, रेपेते, ए कू ते. अब इनको हम 3 सिलेबल्स में ब्रेक कर देंगे, ए कू ते, और फिर जब इकट्ठे बोलते हैं तो हम कहेंगे एकूते, रेपेते, रे पे ते. अब हमने इनको 3 हिस्सों में
تقسیم کر دیا ہے. سو ہم جب رک کے, یہ ایک پہلا اسٹیپ ہے کہ پہلے ہم سنتے ہیں, پھر اس کو اس لفظ کو ہم دو یا تین سیلیبلز میں توڑ کے بولتے ہیں, غے پے تے, غے پے تے. ٹھیک ہے, میں دوبارہ سے دہراتی ہوں اور اس میں آپ پریشان نہیں ہوئے, یہ لفظ بار بار میں استعمال کروں گی اور آپ اس کے عادی ہو جائیں گے. اور بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب میں بول رہی ہوں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ سنیں اور ساتھ ساتھ بولتے بھی جائیں, اور آپ کو شروع میں ہنسی بھی آئے گی اپنے آپ پہ کہ آپ کو اپنی آواز عجیب لگے گی یہ الفاظ بولتے ہوئے, اور پھر آہستہ آہستہ آپ یوز ٹو ہو جائیں گے اس زبان میں بولنے کے. سو ایکوتے, اے کو تے, ایکوتے, غے پے تے, غے پے تے, غے پے تے. یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں, آپ نے غور کیا ہوگا کہ اس میں اکثر یہ لاسٹ جیسے زیڈ ہے, اس کو ہم اکثر لاسٹ الفابیٹ جو ہے, لاسٹ ورڈ جو ہے فرینچ میں نہیں بولتے, آدھا لفظ بولتے اور آدھا سائلنٹ رہتا ہے. اسی طرح آپ دوسرے ورڈ میں بھی دیکھیں گے کہ اے کو تے, غے پے تے, اے کو تے, غے پے تے. ویری گڈ, بہت اچھا, بالکل صحیح بولا آپ نے. سو کیپ اٹ اپ. سو یہ دو بہت امپورٹنٹ لرننگ اسٹریٹجیز ہیں جو کہ آپ نے تھرو آؤٹ فرینچ سیکھنے میں, یو ہیو ٹو یوز دیز ٹو لرننگ اسٹریٹجیز, ایکوتے, غے پیتے. اب ہم وی آر گوئنگ ٹو لرن فرینچ الفابیٹس. تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ یہ بالکل انگریزی زبان کی طرح سیم الفابیٹس ان فرینچ, لیکن اس میں انگلش کے سارے الفابیٹس ہیں, لیکن جب ہم اس کو پروناؤنس کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری ساؤنڈز ایسی ہیں جو کہ اردو اور پشتو کے نزدیک ہیں. سو پہلے آپ دیکھیں گے کہ میں جو نیلے رنگ میں میں نے الفابیٹس ہائی لائٹ کیے ہوئے, ان کو میں بولوں گی, پڑھوں گی, آ, بے, سے, دے, کا, پے, تے. آپ نے صحیح گیس کیا کہ یہ ساری جو ساؤنڈس تھیں یہ اردو سے ملتی ہیں, تو اس میں ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی. اب میں جو ریڈ کلر میں ہیں الفابیٹس وہ پڑھوں گی, ایف, ایل, ایم, این, او, ایس. بالکل صحیح, ریڈ میں آپ نے صحیح گیس کیا کہ یہ سب جیسے ہم انگلش میں پروناؤنس کرتے ہیں یہ اسی طرح ہم پروناؤنس کر رہے ہیں. سو آپ دیکھیں گے کہ جو زبانیں ہمیں آلریڈی آتی ہیں, انگلش ہو گئی, اردو ہو گئی, پنجابی, سرائکی, پشتو, یہ زبانیں ہمیں مدد کریں گی ہماری اس نئی زبان کو سیکھنے میں. سو اب میں ترتیب سے پڑھوں گی, اب غور سے سنیے, ایکوتے, غے پیتے, ایکوتے, غے پیتے, اویک موا, لسن اینڈ ریپیٹ ود می, آ, بے, سے, دے, ایف, جے, آش, ای, جی, کا, ایل, ایم, این, او, پے, کیو, ایر, ایس, تے, یو, وے, ڈبلوے, ایکس, ایگریک, زیڈ. ویری گڈ, کچھ اس میں سے آپ کو آسان لگے ہوں گے, کچھ مشکل بھی لگے ہوں گے, لیکن اس میں گھبرانے کی بات نہیں, ہم اس کو پھر سے دہرائیں گے اور آپ میرے پیچھے پیچھے بولیں گے. سو اگین آئی ول ریپیٹ, جو دو امپورٹنٹ اسٹریٹجیز ہیں, ایکوتے, ایکوتے, غے پیتے. سو آئی ول اسٹارٹ اگین, آ, دیکھیں آ جیسے اردو میں الف مد, آ, تھوڑا سا ہم منہ کھولتے ہیں, آ, بے, بے, یہ بالکل الف بے پے کی طرح ہے, سے, سے. ویری گڈ,
अब मैं तीन जो है ये इकट्ठे बोलूंगी, आ बे से. वेरी गुड, थ्रे बियन. सो थ्रे बियन मीन्स वेरी गुड इन फ्रेंच. दे, जैसे हम कहते हैं दाल जे दे. अब मैं दोबारा से ये पहले चार आप मेरे साथ मिलके दोहराइए, आ बे से दे. थ्रे बियन, वेरी गुड. सो अब हम कोशिश करेंगे इन चारों को इकट्ठे रिपीट करें. सो अलो एकूते ए रेपेते. सो प्लीज लिसन एंड रिपीट. आ बे से दे. शाबाश. अब इसको थोड़ा सा और तेज बोलने की कोशिश करेंगे हम, आ बे से दे. वेरी गुड. सो आई रिपीट अगेन, आ बे से दे. अब ये थोड़ा सा डिफरेंट आ गया. यहाँ इसको हम आप गौर से देखिएगा कि हम मुंह बहुत थोड़ा खोलेंगे. अ अ अ एफ, ये आसान है इंग्लिश की तरह. जे, अब फ्रेंच में जो जे की साउंड है वो हम जी को जे कहेंगे और जे को जी कहेंगे. ठीक है, मैं रिपीट करती हूँ. जे अ एफ जे अ एफ जे. थ्रे बियन, वेरी गुड. आश आश, जैसे हम उर्दू में कहते हैं काश, तो काश की जगह आप का की जगह आ लगा दें तो आश आश. थ्रे बियन, वेरी गुड. ई, अब देखें जो ये ई था ना वो, जैसे हम इंग्लिश में इसको तो ई बोलते हैं, फ्रेंच में ये है क्या है? वेरी गुड, अ अ. और जो आए है उसको हम बोलते हैं ई ई. ये बताएं, बिल्कुल सही, वेरी गुड. जी जी. का, जैसे हम उर्दू में बोलते हैं काफ अलिफ का, का. अब मैं दोबारा से यहां से शुरू करती हूँ, अ अ एफ जे आश ई जी का. थ्रे बियन, थ्रे बियन. अब ये जो चार हमें रेड में नजर आ रहे हैं ये बहुत आसान है क्योंकि इंग्लिश की तरह है. एल एम एन ओ के, एल एम एन ओ, एल एम एन ओ. सो नो प्रॉब्लम. थ्रे बियन, वेरी गुड. पे, उर्दू की तरह अलिफ बे पे. पे क्यू क्यू. अब इसमें यह है कि आपने अपने लिप्स को जरा क्लोजली क्यू और यहां से थोड़ी सी आप अपने हलक से आवाज निकालेंगे. क्यू क्यू. एर, जैसे हम गैन की आवाज होती है ना, एर एर. एस, इंग्लिश की तरह. ते ते, उर्दू की तरह. ठीक है, वेरी गुड. यू यू यू. वे वे. और यहां पे देखें अगर आप ये किस्म का, इसमें W में दो V हैं तो फ्रेंच में इसको कहते हैं डबल V. डूबल डूबल यानी डबल, डूबल वे. सो आई विल रिपीट, वे डूबल वे डूबल वे. इक्स इक्स इक्स, वेरी गुड. इग्रेक ई ग्रेक. अब ये आपको थोड़ा सा फर्क भी लगेगा, थोड़ा सा मुश्किल भी लगेगा. एक्चुअली ये जो अल्फाबेट है ग्रीक लैंग्वेज में ये ई की तौर पे इस्तेमाल होता है, तो फ्रेंच में इसको कहते हैं ई ग्रेक यानी द ग्रीक ई. सो मैं फिर रिपीट करती हूँ, ई ग्रेक ई ग्रेक. वेरी गुड.
اور سب سے آخر میں زید. زید انگلش میں ہم زید کہتے ہیں, فرینچ میں اس کو ہم نے زید کہہ دیا. اوکے, ویری گڈ. سو پھر سے ہم ریپیٹ کرتے ہیں فرینچ الفابیٹ. سو کیسا رہا آپ کا؟ کچھ اس میں سے آپ کو آسان لگے, کچھ مشکل لگے تو کوئی بات نہیں, ہم دوبارہ آپ سنیے اور میرے ساتھ دہرائیے. سو ایکوتے اے اینڈ ریپیتے. اور دوسری یہ چیز ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سن کے اور ساتھ ساتھ اردو میں یا انگلش رومن میں ان کی آپ ساؤنڈ لکھنا چاہیں تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہو. سو لیٹس اسٹارٹ. آ آ بے بے سے سے دے دے ایف جے آش ای. اب میں اس لائن کو دوبارہ سے دہراؤں گی. آ بے سے دے ایف جے آش ای. تھری بیان, ویری گڈ. جی جی کا کا ایل ایم این او. پے پے کیو کیو. ایر ایر. اب اس دوسری لائن کو میں دوبارہ سے دہراتی ہوں. آئی ول ریپیٹ. جی کا ایل ایم این او پے کیو ایر ایس ایس تے تے یو یو وے وے دوبل وے دوبل وے دوبل وے یعنی ڈبل وی. ایکس ایکس ای گریک ای گریک. یہاں تھروٹ سے آپ آواز نکالیں گے. ای گریک زیڈ. ویری گڈ, تھری بیان. سو اب آپ کو تھوڑا آسانی لگ رہی ہے اب الفابیٹس کو ریپیٹ کرنے میں. سو آپ دیکھیں گے کہ جتنا آپ پریکٹس کرتے ہیں, جتنا آپ سنتے ہیں, ریپیٹ کرتے ہیں, آپ کی بہتر ہوتی جائے گی ڈیلیوری. سو اب ہم اکٹھے اے ٹو زیڈ اکٹھا پڑھیں گے اور آپ بھی میرے ساتھ پڑھیے. اوکے, تھری بیان. آ بے سے دے ایف جے آش ای جی کا ایل ایم این او پے کیو ایر ایس تے یو وے ڈبلیو وے ایکس ای گریک زیڈ. ویری گڈ, تھری بیان, ویل ڈن. سو اس میں سے اب میں صرف یہ کروں گی کہ جو مجھے پتا ہے آپ لوگوں کو کچھ ایسے ہیں جو کہ مشکل لگ رہے ہیں تو میں ان کو ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتی ہوں. ویری گڈ. جے جے آش آش ای ای جی جی
Q. R. R. U. U. V. V. W. W. X. X. Y. Y. Z. Z. Very good. Well done. So, میں آخری دفعہ یہ جو وائی کا, کیونکہ مجھے معلوم ہے بہت سارے اسٹوڈنٹس کو یہ مشکل لگتا ہے, تو میں پھر سے اس کو آہستہ سے دہراتی ہوں. ای گریک گھ ای گریک. ویری گڈ. سو یہ ہو گیا فرینچ الفابیٹس. اور اس کو آپ کچھ ایسے لفظ ہیں جو کہ آپ کو الفابیٹ مشکل اگر لگتے ہیں اور آج آپ ان پہ نہیں صحیح کمانڈ ہو رہی, تو کوئی بات نہیں, آپ ایک دو دن بعد پھر لیسن سنیے. Écoutez, répétez. Écoutez, répétez. Okay? Very good. So, now we come to greetings. So, sabse pehle aap kisi se milte hain. So, bonjour, jo ke maine shuru mein bhi jab lecture shuru kiya to maine aapko bola tha. Bonjour. Ab isko main aisa dohrati hu aur isko hum do syllables mein divide karte hain. Bon. Dekhiye bon. Bon, ye first part ho gaya. بون. اب آپ دیکھیں کہ یہ نون غنہ, میں این کو پورا نہیں پروناؤنس کرتی, وہ نیزل رہتا ہے. بون. اور پھر سیکنڈ پارٹ یہ ہمارا آ جاتا ہے بون, اور سیکنڈ پارٹ جور. بون جور. سو دن میں جب تک روشنی ہے ہم یہ ورڈ یوز کرتے ہیں, بون جور, جس کا مطلب ہے ہیلو, گڈ مارننگ, جسے ہم آپس میں پاکستان میں ہم یوز کرتے ہیں السلام علیکم. تو فرینچ لوگ آپس میں جب ملتے ہیں تو دے یوز بونجور. اور اس کے ساتھ آپ کی ایک جو انٹونیشن ہے, دیکھیں لینگویج جو ہے صرف آپ نے ایک اس کو ریپیٹ نہیں کرنا یا اس کی ڈلیوری نہیں کرنی, اس کے ساتھ آپ کی انٹونیشن ہے. آیا وہ آپ کسی کو گریٹ کر رہے ہیں, کسی کو سوال پوچھ رہے ہیں یا جواب دے رہے ہیں یا غصے کا خوشی کا اظہار کر رہے ہیں, تو وہ ساری چیزیں آپ کی ڈلیوری میں ہوں گی جب آپ الفاظ کی ادائیگی کرتے ہیں, تو وہ بہت امپورٹنٹ ہے, جس کو ہم انٹونیشن کہتے ہیں. اب دیکھیں اب میں سمپل پڑھ دوں بونجور, اب میں کسی سے مل رہی ہوں تو وہ صحیح تاثر تو نہیں اس کا ہوگا اس لفظ کا, اور اب میں کہتی ہوں بونجور تو واپس آگے سے جو جس انسان کو آپ کہہ رہے ہیں وہ بھی جواب بنا آپ کو یہی جواب دیں گے بونجور. ٹھیک ہے, تو ہم پھر دہراتے ہیں بونجور بون جور. سو پہلا جو تھا بون, پہلا حصہ بون, اور سیکنڈ ہے جور. بون جور جو غ, دیکھیں غین اردو کی طرح سے ملتا جلتا, سو اس کو ہم بونجور نہیں کہیں گے, رے انگلش کی طرح پڑھنے کی کوشش نہیں کریں گے, بونجور. ٹھیک ہے, تو میرے ساتھ سب ریپیٹ کریں بونجور بونجور. تھری بیان. ویری گڈ. سو جب تک دن روشنی رہتی ہے آپ یہ لفظ یوز کرتے ہیں بونجور, اور جیسے شام ہوئی اور رات ہو گئی تو تب ہم یوز کرتے ہیں, کسی کو آپ ملتے ہیں تو آپ یوز کریں گے بون یعنی گڈ, اینڈ سواغ, سواغ ایوننگ کو کہتے ہیں. سو گڈ ایوننگ شام کے وقت یوز کرتے ہیں. بون سوار بون سوار. اب میں پھر سے اس کو بریک کرتی ہوں, یہاں پہ بھی آپ دیکھیں گے کہ یہ ہم دو سیلیبلز میں بریک کرتے رہتے ہیں بون سوار. تو جو ایس او آئی آر کی ہے وہ سوا غ, پھر غ غین کی آواز نکلے گی. ٹھیک ہے, سو آپ یہاں ر آر کی آواز دیکھیں غین کی ہے, یہاں پہ بون جور, تو دونوں ورڈز میں بون آ گیا, یہ آپ کو آ گیا, اور یہاں یوہ ڈے, سواغ ایوننگ. سو میں پھر سے دہراتی ہوں, آئی ول ریپیٹ اگین. سو ایکوتے ریپیتے. ویری گڈ, تھری بیان. بونجور بونجور. اور آپ انٹونیشن کے ساتھ بولیں گے, ٹھیک ہے, جیسے آپ کسی کو گریٹ کر رہے ہیں, اس کو ہیلو کہہ رہے ہیں, گڈ مارننگ کہہ رہے ہیں, مل رہے ہیں اس انسان سے. بونجور بونسوار.
अब देखिए, अगर मैं सिंपल पढ़ती हूँ बों स्वार, अब इसमें एक्सप्रेशन नहीं है, तो ये ग्रेट तो नहीं हुआ ना. अब मैं किसी को देखती हूँ, मिलती हूँ, मैं कहती हूँ बों स्वार, ठीक है. तो इस इंटोनेशन का आप लोगों ने बहुत ध्यान रखना है और वो यूज करना है जब आप कोई भी लफ्ज बोलते हैं, जुमला बोलते हैं. सो एकुते ए रेपेते, लिसन एंड रिपीट प्लीज. बोंजूर, बों जूर, बोंजूर, वेरी गुड, थ्रे बियन. बों स्वार, बों स्वार, बों स्वार. और आप ये कर सकते हैं कि जब आप ये पूरा लेसन अटेंड कर लें तो उसके बाद आपको अगर कोई दोस्त मिलता है या आपके कोई घर के अफराद हैं या दफ्तर के लोग हैं, तो अगर दिन का वक्त है तो आप उनको उन्हें कह सकते हैं बोंजूर, और अगर अंधेरा शाम का वक्त हो गया है तो आप उन्हें कहें बोंसवार. सो दे विल बी हैप्पी एंड सरप्राइज कि अच्छा, मुझे भी सिखाएं, आपने क्या सीखा है, उसका क्या मतलब है. सो व्हेन यू लर्न अ लैंग्वेज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू रिपीट, लिसन, रिपीट एंड देन प्रैक्टिस एंड देन यू आर एबल टू स्पीक. यानी ये बहुत ज़रूरी है कि हम पहले सुने गौर से कोई भी लफ्ज़ जुमला, उसको रिपीट करें, दोहराएं, फिर प्रैक्टिस करें, बोलें और किसी और अपने साथी के साथ, दोस्त के साथ, घर वालों के साथ आप उनको सिखा सकते हैं. और ये एक बेहतरीन तरीका है किसी भी ज़बान को अच्छी तरह सीखने का और बोलने का. सो बोंजूर, बोंसवार, ओके. सो ये हो गई ग्रीटिंग. अब नेक्स्ट हम आते हैं कि अगर कोई खातून है, आपने उनको सलाम किया, हेलो किया, गुड मॉर्निंग कहा, तो आप उसके साथ मादाम यूज़ कर सकते हैं. ये फ्रेंच में तरीका है. सो यू से बोंजूर, बों जूर, बोंजूर मा दाम, मादाम. अब इसमें देखें डी की जो आवाज़ है वो दाल की है, दा, मा, मीम अलिफ मा. सो मादाम, सो बोंजूर मादाम. अब अगेन देखिए मेरी इंटोनेशन, पहले जब मैं खाली मैंने कहा बोंजूर तो बोंजूर पे के बाद वो इंटोनेशन थी बोंजूर. अब चूंकि मादाम का वर्ड आ गया तो वो जो इंटोनेशन है वो आखिरी वर्ड पे चली जाएगी. बोंजूर मादाम, मैं किसी खातून को देखती हूँ, उनको ग्रीट करती हूँ तो मैं कहूंगी बोंजूर मादाम. सो आप मेरे साथ इसको पहले स्लोली रिपीट करें. एकुते रेपेते, थ्रे बियन, वेरी गुड. बों जूर, बों जूर, मा दाम, मादाम, मादाम. जैसे हम उर्दू में कहते हैं बादाम, तो बादाम बे अलिफ बा की जगह मीम अलिफ मा लगा दें. तो ये देखिए चीजें आपको हेल्प करेंगी और आपको आसानी से याद होंगी. सो रिपीट कीजिए, एकुते रेपेते, बोंजूर मादाम. अब पहले आपने स्टोरी रिपीट किया और उसके बाद जब आप इकट्ठा दोनों अल्फाज बोलेंगे, साथ आपकी इंटोनेशन भी बहुत ज़रूरी है. क्योंकि अगर आप कहते हैं बोंजूर मादाम, अब ये नहीं लग रहा कि आप किसी को ग्रीट कर रहे हैं, ये लग रहा है कि एक ज़बरदस्ती किसी ने आपको कहा है. तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप इंटोनेशन जो है एक्सप्रेशन के साथ आप बोलेंगी बोंजूर मादाम, वेरी गुड. बोंजूर मादाम, बोंजूर मादाम, थ्रे बियन. सो नेक्स्ट बोंजूर, अब तक तो आपके लिए आसानी हो गया, आपको ये वर्ड आ गया बोंजूर. ये थोड़ा सा लंबा लफ्ज है. सो आप देखेंगे कि ये मादाम से मिलता जुलता है लेकिन थोड़ा सा फर्क है. तो ये हम कब यूज करते हैं, जब एक सिंगल खातून है, जिसे हम मिस इंग्लिश में यूज करते हैं. तो मैडमोज़ेल, अब देखें ये लफ्ज बहुत लंबा है, इसको हम पहले ब्रेक करते हैं. मद, अगेन डी की जो साउंड है वो दाल की साउंड है. मद मुआ ज़ेल, एस पे जो है वो जे की साउंड में आ जाएगा. और जब उसको इकट्ठा मैं पढ़ूंगी तो वो और मुख्तसर सा हो जाता है. मैं पढ़ती हूँ मैडमोज़ेल, मद मुआ ज़ेल. तो तीन सिलेबल्स हो गए, मद मुआ ज़ेल. लेकिन जब मैं उनको इकट्ठा तेजी में बोलती हूँ मैडमोज़ेल, ठीक है, मैं फिर से रिपीट करती हूँ मैडमोज़ेल, वेरी गुड.
Bonjour mademoiselle. Okay. Écoutez, répétez. Bonjour mademoiselle. थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, कोई बात नहीं, फिर दोहराएंगे तो ठीक हो जाएगा. तो जैसे मैंने पहले कहा कि बार बार सुनना, रिपीट करना, प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है. और फिर आप दूसरे तीसरे लेसन तक देखेंगे कि जो पिछले आप लेसन्स थे उसमें अब जो शुरू में मुश्किल चीज़ें थी वो आपके लिए आसान हो गई हैं. ठीक है? ओके. सो आई रिपीट. बोंजूर मद मुआ जेल. सो जब मैं इकट्ठे तेजी में कहूंगी, मैं कहूंगी बोंजूर मदमोजेल, बोंजूर मद मुआ जेल, बोंजूर मदमोजेल, बोंजूर मदमोजेल. अब हम इस पे आ जाते हैं थर्ड पे. बोंजूर मिस्यू, बोंजूर मिस्यू. अब ये थोड़ा आपको मुश्किल लग रहा है कि जो लिखा हुआ है और जो हम बोल रहे हैं उसमें फ़र्क है. तो बहुत दफ़ा फ्रेंच के ऐसे हैं अल्फाज के लिखने, जो लिखा हुआ है उससे तकरीबन आधे हम अल्फ़ाबेट्स प्रोनाउंस करते हैं. अब पहले आप एम ओ एन जो है उसको ऐसे इमेजिन करें जैसे एम आई एस लिखा हुआ है. तो मिस्यू, मिस दो सिलेबल्स हो गए, मिस सियर, मिस सियर. अब मैं इकट्ठे बोलूंगी मिस्यू. तो देखिए ना यू बोल रही हूँ ना आर बोल रही हूँ. तो आप जो लफ्ज को ना देखें, पहले एकूते रेपेते, सुने गौर से और रिपीट करें मेरे पीछे. मिस्यू, मिस सियर, वेरी गुड, थ्रे बियन. बोंजूर मिस्यू, बोंजूर मिस्यू, मिस सियर, मिस्यू, बोंजूर मिस्यू. तो जब आप एक जेंटलमैन को, किसी आदमी को आप देखते हैं, मिलते हैं, तो आप उनको कहेंगे बोंजूर मिस्यू, विच मीन्स गुड मॉर्निंग, हेलो सर, के रिस्पेक्ट के साथ. बोंजूर मिस्यू, बोंजूर मिस्यू, वेरी गुड. और देखिए अगर ये मुश्किल भी लगता है कोई बात नहीं, आप दो तीन दिन के बाद फिर रिपीट करते हैं, फिर आप देखेंगे कि एकदम से आप ये प्रोनाउंसिएशन पिक कर लेंगे. कुछ चीज़ें ये देखें, लर्निंग जो है ये स्टेप बाय स्टेप है. एक वक्त में हम एक स्टेप लेते हैं और उसके बाद नेक्स्ट सीढ़ी पे जाते हैं. तो इसमें से जो आपको आसान आपने वर्ड्स पिक कर लिए, सही बोलिए, वेरी गुड. जो थोड़े मुश्किल लगे कोई बात नहीं, दो तीन दिन में, हफ्ते के अंदर उस पर भी आप ओवरकम कर लेंगे अपनी मुश्किल को. सो अपनी डिटर्मिनेशन और मोटिवेशन को नहीं हमने कम करना, ठीक है? सो एंड देन हम किसी का नाम भी ले सकते हैं, आपके साथी हैं, दोस्त हैं, बहन है, उनको कज़न है. बोंजूर अली, बोंजूर सना, बोंजूर सफीना, ओके, बोंजूर मारिया, बोंजूर अहमद. सो अगेन इंटोनेशन, ठीक है? सो आई विल रिपीट वंस अगेन द ग्रीटिंग्स. सो द फर्स्ट वन इज, जी बताएं आप, वेरी गुड. बोंजूर मैडम, बोंजूर मैडम, जिसका मतलब है जब आप किसी खातून को देखते हैं तो आप नाम लेने की बजाय सिर्फ रिस्पेक्ट से, जैसे आप इंग्लिश में कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम मैडम, सो बोंजूर मैडम. सेकंड, अगर आप किसी सिंगल खातून हैं, मिस हैं, बोंजूर मैडमोजेल, मैडमोजेल, मैडमोजेल. और जब मैं इकट्ठे बोलती हूँ तो वो थोड़ा सा और शॉर्ट हो जाता है. बोंजूर मैडमोजेल, वेरी गुड. बोंजूर मिस्यू, जी जो मुश्किल लगा बेहतर हो गया ना, मिस्यू. बोंजूर मिस्यू, बोंजूर मिस्यू, गुड. बोंजूर अली, ग्रेट. सो थ्रे बियन. अब आप देखें कि हमने थोड़ी देर पहले जब ये लेसन शुरू किया था और अब, तो आप देखें कि हमने, आपने ग्रीटिंग सीख ली और आपने एकूते रेपेते सीख लिया. सो हर लेसन के साथ आप सोचें कि आपने क्या सीखा और आपको उससे वी फील कॉन्फिडेंट कि देखिए मैंने एक नई चीज़ शुरू की, अब मुझे ये चीज़ें आ गई और अब मैं आगे और मज़ीद चीज़ें आई कैन लर्न. ओके, सो नाउ वी कम टू फॉर्मल ग्रीटिंग्स. फॉर्मल ये है कि आप कोई खातून हैं, आपके बॉस हैं, एक रिस्पेक्ट है,
तो उसमें आप यूज करेंगे बोंजूर मैडम, वो तो पहले ही जैसे हमने ग्रीटिंग्स में सीखा था. अब आपने उनका हाल पूछना है तो आप कहेंगे कोमो ताले वो. कोमो, कोमो इज हाउ. सो कोमो इस फर्स्ट वर्ड में भी आप देखते हैं कि जो टी है वो साइलेंट है. कोमो. अब जो सेकंड वर्ड है आले, हम जो टी हम पहले नहीं बोलेंगे, हम उस टी को ते को ज्वाइन कर देंगे ए के साथ, तो ताले, जैसे ताला उर्दू में होता है. ओके, कमो ताले वू. वू का मतलब है आप. हाउ आर यू, कमो ताले वू. ओके, सो आई रिपीट. देखिए पहले हम ये करते हैं कि आप एकूते ए रेपेते, लिसन एंड रिपीट, और सेकेंड स्टेप में उसके मीनिंग के ऊपर जाएंगे हम. ओके, कोमो ताले वू. अब आप देखेंगे फर्स्ट वर्ड जो है उसका टी नहीं हम बोलते, और उस टी को जो ते है वो हम नेक्स्ट वर्ड जो ए डबल एल ई जी आले है वो उसके साथ ज्वाइन करते हैं ताले. इसको कहते हैं लिएजन, यानी हम एक लास्ट वर्ड को नेक्स्ट वर्ड के साथ, यूजली जो कि वावल होता है उससे शुरू हो रहा होता है. एक और लेसन में मैं इस डिटेल में आपको बताऊंगी. और वो अब आले, देखें तीनों वर्ड्स के एंड में, यहाँ फर्स्ट में टी नहीं प्रोनाउंस कर रहे, सेकंड में हम जेड नहीं प्रोनाउंस कर रहे, और लास्ट में वो में हम एस नहीं प्रोनाउंस कर रहे. ठीक है, सो जैसे पहले भी आई हैव टोल्ड यू कि अक्सर औकात जो आखिरी लफ्ज़ है फ्रेंच में वो साइलेंट रहते हैं, उसको हम प्रोनाउंस नहीं करते. सो आई विल रिपीट अगेन. एकूते रेपेते, कोमो ताले वू, यानी आपका क्या हाल है. अब पहले इसकी हम तलफ्फुज को परफेक्ट करते हैं, कोमो ताले वू. अब आप ये देखेंगे ये तीनों जो वर्ड्स हैं वो एक एक सिलेबल्स के हैं, तो आसान है हमारे लिए. कोमो ताले वू, कमो ताले वू, बोंजू मैडम, कमो ताले वू. अब देखें, एक पहले हमने उसकी प्रोनाउंसिएशन को परफेक्ट किया, फिर हम इंटोनेशन की तरफ आ गए, और एक नेक्स्ट लेसन में हम इंटोनेशन के बारे में भी वी विल डिस्कस अबाउट इट इन डिटेल. सो कमो ताले वू. अब देखें अगर आप इंटोनेशन के बगैर मैं बोलती हूँ, मैं कहूँगी बोंजू मैडम, कमो ताले वू, कमो ताले वू. अब इससे कोई हमें मालूम हो रहा है कि हम किसी से सवाल पूछ रहे हैं, ग्रीटिंग पूछ रहे हैं कि क्या हाल है आपका. सो इंटोनेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. बोंजूर मैडम, कोमो ताले वू. अब मैं थोड़ा सा तेज बोलती हूँ, बोंजूर मैडम, कोमो ताले वू, बोंजूर मैडम, कोमो ताले वू. गुड, ट्रे बियन. फिर से दोहराऊं? ओके, सो एकूते रेपेते, बोंजूर मैडम, कोमो ताले वू. और जवाब में मैडम जो हैं वो क्या जवाब देंगी, जे वे बियन मेर्सी. सो जो फर्स्ट लेटर है वो जे, जे यानी आई, वे आई एम गोइंग फाइन, बियन इज फाइन, मेर्सी थैंक यू. ओके, जे, सो हम पहले प्रोनाउंसिएशन को करते हैं, जे वे bien. So je, e silent ho gaya, ve, is silent ho gaya, s rather, bien, bien mein bhi n, jaise hum bon, bonjour, to jo n hai, jaise urdu mein noon gunna hota hai, nasal sound, wo naak mein reh jati hai, hum pura usko pronounce nahi karenge. Je, ve, bien, b, n, do syllables aa gaye. Bien. Puis toi, ça gap dia. Merci. Merci. Two syllables. Ok? I will repeat. Je vais bien. Merci. Ab isko hum thoda sa tezi se bolne ki koshish karte hain. Ok? Je vais bien.
मर्सी। सो पहले जो तीन वर्ड्स हैं वो आपने इकट्ठे बोलने, और जो वे बिया थोड़ा सा गैप मर्सी, और आपने मुस्कुरा के थैंक यू। तो उसको फिर से रिपीट करते हैं टुगेदर। सो एक फॉर्मल सेटिंग में ग्रीटिंग में आप हेलो हाउ आर यू कैसे बोलेंगे? बोंजूर मैडम, बोंजूर मैडम, कोमोट अले वू। ओके, एकूते ए रेपेते, लिसन एंड रिपीट आफ्टर मी। ओके, मर्सी, थैंक यू। बोंजूर मैडम, कोमोट अले वू, कोमोट अले वू, वेरी गुड। एंड द आंसर इज द लेडी विल रिप्लाई Je vais bien, merci. Je vais bien, merci. Good? Okay, very good. So, now we come to informal greetings. यानी अगर आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं या अपने से एक छोटा बच्चा उससे बात कर रहे हैं, आपके cousins हैं उनसे आपकी बहुत दोस्ती है, तो then you can use either greeting के लिए bonjour भी use कर सकते हैं और आप salute भी use कर सकते हैं। जैसे English में हम word salute use करते हैं तो ये मिलता जुलता है, तो इसको हम पढ़ेंगे salute, salute, दो syllables हो गए, ठीक है, salute। so either you can say bonjour Ali or you can say salute Ali, okay, और अगर फीमेल है बोंजूर सना, या यू हैव द चॉइस यू कैन से सैल्यू सना। सो दिस इज इनफॉर्मल सेटिंग, ओके। एंड देन यहां पे भी इफ यू वांट टू से हाउ आर यू, यू यूज इनफॉर्मल सेंटेंस दैट इज सा वा, सा वा। सो अगेन आई रिपीट, ये भी सिंपल, ईच वर्ड एक सिलेबल है उसमें सा। अब सी के नीचे यू माइट बी नोटिसिंग कि एक छोटा सा, इट्स लाइक व्हाट वी कॉल नॉर्मली उल्टा सी, एंड इन प्रॉपर ग्रामर वी कॉल इट सेडिला। जैसे उर्दू में हमारे जेर जबर पेश होते हैं, इसी तरह फ्रेंच लैंग्वेज में भी थोड़े से ऐसे, इनको हम एक्सेंट्स कहते हैं, जो कि कुछ अल्फाबेट्स के ऊपर डाले जाते हैं, या जैसे इस केस में ये सिर्फ सी के नीचे आता है, जिसका मतलब है कि हमने सी को से की साउंड में पढ़ना है, और आपको नेक्स्ट लेसन में इन एक्सेंट्स के बारे में भी हम बताएंगे। ओके, सो सा वा, एक सिलेबल सा और सेकंड वा, सा वा। अब इसमें इंटोनेशन बहुत जरूरी है। देखें, अगर आप कहते हैं सैल्यू अली, सा वा, ये मालूम नहीं हो रहा कि हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि भाई क्या हाल है। जैसे हम कहेंगे भाई हेलो कैसे हो भाई, तो हमारे इंटोनेशन है जो कि एक नेचुरली वी हैव पिक्ड अप विद आवर मदर लैंग्वेज। लेकिन फ्रेंच में एक नई जबान सीखने में यू हैव टू बी केयरफुल अबाउट इट। सो आई विल रिपीट, सैल्यू अली, सवा। सो आप देखेंगे कि आवाज मेरी नीचे से ऊपर की तरफ गई, इंटोनेशन सवा, तो आपको पता चल जाता है कि ये क्वेश्चन है। ओके, सो एकूते रेपेते, सवा सवा, वेरी गुड, ट्रे बियन। एंड द आंसर इज ऑल्सो द सेम, लेकिन इसमें अगेन लिसन केयरफुली द इंटोनेशन। सो अली जवाब दे रहे हैं सवा बियन मर्सी। ओके, सवा, सो देखिए जहां क्वेश्चन था सवा, सवा बियन मर्सी, सो वहां हमारी टोन चेंज हो गई, इंटोनेशन नीचे की तरफ आपका स्ट्रेस आ गया। सो वो एक क्वेश्चन की दफा सवा ऊपर की तरफ गया, और आंसर की दफा आप नीचे की तरफ इंटोनेशन सवा बियन मर्सी, और आप मर्सी पे एंड करते हैं। ठीक है, सो आई विल रिपीट कि इनफॉर्मल सेटिंग में हम बोंजूर भी यूज कर सकते हैं, या फिर सैल्यू भी यूज कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, कजन्स के साथ, जो बच्चे आपसे छोटे लोग हैं उनके साथ, लेकिन जो इनफॉर्मल रिलेशनशिप में आप यूज करेंगे। ठीक है, सो यू कैन से बोंजूर अली, बोंजूर सना, सैल्यू सारा, सैल्यू लीना, सवा। सो सवा, देखिए छोटा सा वर्ड है सवा, और आंसर है सवा बियन मर्सी, सवा बियन सा
Va bien. Merci. Okay? So is it clear now? Good. So again, it's important. Écoutez et répétez. Okay? So now we are going to summarize what we have learned and studied in this first lesson. Okay? So we learned about the learning strategies which are important. So we will go back. So yes, very good. You remember the two very important learning strategies are écouter, répéter. Écouter, répéter. Very good. Très bien. Then next comes the French alphabets. So we will read together. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay? So, you want me to repeat once again? Okay, we will repeat together, okay? So, écoutez, répétez. Merci, thank you. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Very good. Très bien. Now, revising the greetings. So, yes, you remember. Very good. Bonjour. And not, we have to remember the intonation as well, okay? Bonjour. So we use this word to greet somebody till it's daylight and in the evening. Bonsoir. Bonsoir. Then if we meet a lady, we can add bonjour madame. Bonjour madame. And if it's a single lady, miss, bonjour mademoiselle. Bonjour mademoiselle. And if it's a gentleman, we greet him. Bonjour, monsieur. Monsieur. Très bien, very good. And if we know the name, we are familiar with our friends, cousins, family members, colleagues. So we can take their first names. Bonjour, Ali. Bonjour, Sarah. Bonjour, Lina. Okay. Now coming to formal greetings. So, in formal situations, with elderly people, in the office, we use bonjour madame, okay? And then you want to ask the lady, how is she? So we say, comment allez-vous? So remember, T is pronounced like te, and it is joined with aller. So we say, comment. First word mein hum T ko nahi pronounce karenge, okay? So we say comment allez. So imagine karenge T jo hai wo A ke saath likha hua hai, okay? So isko hum liaison kehte hain, and in another lesson we will discuss this in detail. Comment allez-vous? So coming to the intonation, comment allez-vous? So once again, the whole sentence, bonjour madame, comment allez-vous? Okay, so the madame, she will answer, je
Je vais bien, merci. Je vais bien, merci. So, again intonation. Je vais bien, je vais bien, merci. Je vais bien, merci. Okay? And informal greeting is when with friends, with cousins or children who are younger to you, you can use either bonjour or you use salut. Again, you see the T is, we don't pronounce, it's silent. Salut. And again the intonation. Salut Ali, salut. Aap kisi colleague ko dekh rahe hain dur se. Salut Ali, salut Sara. Or you can even say, bonjour Sara. Okay? Then, how are you? Are you okay, fine? Okay. Ça va? So this is very short. And spoken way, French people use a lot just when they want to ask, how are you? Okay? Ça va? Okay, ça va. Ça va? Again, the intonation we should not forget. Okay? So I repeat and you repeat with me. Salut Ali, ça va? And Ali replies back, ça va bien. Dekhen, wo question bhi wohi hai aur answer mein bhi wohi word use ho rahe. Ça va, it's fine. Merci, thank you. Ça va bien. Merci. So, with intonation, ça va bien, merci. Okay? And last is the politeness. Okay? So, the two words we have learned which are very important. Excusez-moi. Okay? Excusez-moi. Excusez-moi, madame. So, you can use the word madame or monsieur or the name of the person. Excusez-moi, Sana, or, and when you want to say thank you, merci, merci, very good, okay, so once again, écoutez et répétez, excusez-moi, merci.